वेलकम टू रिटन एंड स्किल ऑनलाइन क्लासेस। स्टूडेंट, आज हम KBS LDC टाइपिंग टेस्ट एंड कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट का डिस्कशन करेंगे। इसमें हम पहले देखेंगे कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट में हमें किन चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। फिर दूसरा देखेंगे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट में इसमें क्या पूछा जाता है, इसका प्रिपरेशन कैसे करें, और इससे रिलेटेड कुछ नोट्स भी हैं, आप उसको भी देख सकते हैं। ओके, तो वीडियो आप आखिर तक देखिए। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करें। टाइपिंग टेस्ट आपका कंप्यूटर पे होगा। ओके, इंग्लिश में स्पीड है 35 वर्ड पर मिनट, हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट है, नेचर है क्वालिफाइंग और मार्क है 50। ओके, स्पीड के लिए आपको करना क्या होगा कि 2 पैसेज रोज़ टाइप करने हैं, 10 टाइम्स करने हैं। आप रेगुलर ऐसा करते हैं तो आपकी स्पीड अच्छी खासी हो जाएगी और आप इजीली टाइपिंग टेस्ट करेक्ट कर जाएंगे। ओके, टाइपिंग बुक डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर लिंक दिया गया हुआ है, आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। ओके, तो इसमें MS वर्ड, MS एक्सेल, MS एक्सेस, MS पावर पॉइंट और इंटरनेट की बेसिक जानकारी पूछी जाएगी। तो इसके लिए नोट्स बना रखे हैं, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर लिंक दिया हुआ है, डाउनलोड कीजिए, उसको पढ़िए, आप इजीली क्वालिफाई कर पाएंगे। क्योंकि इसका नेचर भी है क्वालिफाइंग और मार्क्स है 100। आपको मिनिमम 40% मार्क्स लाने होंगे। ओके, और LDC पोस्ट के लिए कोई इंटरव्यू नहीं है। अगर आपको कोई डाउट्स है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए, और अच्छा लगा वीडियो तो शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। ओके, थैंक यू, बाय बाय।